दोस्तों, एक लड़की और एक लड़के के पास चाकू होता है। लड़की गेट बंद कर देती है। बाहर बहुत सारे लोग खड़े थे। लड़की एक लड़के का हाथ पकड़ती है तो उसके हाथ से एक कार्ड गिर जाता है। लड़का उसे देखने लगता है और कार्ड उठाकर वहाँ से चला जाता है। फिर लड़का और लड़की साथ में आते हैं। लड़की उसका हाथ पकड़े रहती है। लड़का कहता है छोड़ो। लड़की कहती है मैं नहीं छोड़ूंगी, जो करना है कर लो। लड़का उधर देखता है, फिर उसका हाथ छुड़ा लेता है और अपनी उंगली से कुछ दिखाता है। लड़की देखने से मना कर देती है। लड़का चुपचाप उसे देखता रहता है। लड़की उसकी ओर देखकर कहती है तुम मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हो। फिर वह अपने ऊपर से कुछ निकालने लगती है। लड़का कहता है रुको, यह क्या कर रही हो। लड़की उसे देखती है, रुक जाती है और कुछ सोचने लगती है। फिर वह अपने पास से पैसों की गड्डी निकालती है। उसने अपने हाथों में हिलाती है और कहती है लोग जो करना है कर लो। लड़का कहता है नहीं, मैं नहीं लूंगा।